यो गाइस वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। होप एवरीवन इज डूइंग गुड। चलो कैपरी के लिए निकल गए हो। कैपरी जा रहे थे, आज कंप्यूटर बनाना था। वहाँ जाके कोटेशन वगैरह दिखाता हूँ और आज कंप्यूटर लेकर आते हैं, क्योंकि पता है ना क्या शुरू होने वाला है। गेमिंग एंड ऑल भी शुरू करने वाले हैं। किसी चैनल पे करूँगा या अलग पे देखते हैं वो, बट जल्दी से पहुँचते कैपरी और मैं शुरू करता हूँ। यो गाइस पहुँच गए थे कैपरी। अंदर चलते डैडी बैडी। कैपरी सेंटर ये देखो, ये रहा कैपरी ट्रेड सेंटर। अंदर चलते पूछते कोटेशन वगैरह और आज डन करते किसी का भी सीन। देखते हैं कहाँ पर वीडियो बनाने के लिए मिलेगा। चलो फिर अंदर चलते डैडी बैडी। यो गाइस कोटेशन वगैरह ले ली थी वहाँ से कैपरी से। अब जा रहे हैं राजपुर रोड साइड, एक और है वहाँ पर भी, वहाँ भी पूछ लेते कोटेशन वगैरह, क्योंकि वहाँ पर कैपरी में भी ज़्यादा मिली नहीं है वैसे ज़्यादातर, क्योंकि बहुत कम ही स्टोर थे। और हम वहाँ जाके देखते हैं राजपुर पे क्या सीन है। राजपुर पे अगर ज़्यादा हुए तो वहीं से ले लेंगे, वरना कैपरी वापस आना पड़ेगा। कैपरी में एक दुकान है अच्छी, उससे करते हैं। चलो मिलते हैं। यो गाइस घर आ गए। कोटेशन ली कैपरी में जाके बहुत सारी। कैपरी में कोई नहीं था भाई जहाँ पे वीडियो बना पाए ढंग की थी। कैपरी में कुछ सामान ही नहीं है। फिर मेरा तो डन हो गया है। कोटेशन देखो कितनी सारी ली थी। एक घंटा लगा एक कोटेशन लेने में। माइंड एफ हो रखा पूरा। अब कल जाना है पीसी असेंबल करने। पीसी की बात हो गई है। तिलक बाजार या वहीं की साइड जाना पड़ेगा। कल बताऊंगा। शॉप भी अच्छी है वहाँ की। शॉप की भी वीडियो बनाएंगे और कल वीडियो में पीसी असेंबल होगा। फाइनली घर आ गया। 9 बजे आया। सुबह के 12 बजे से निकल रहा था। सोच लो बीटी। बस अब देखते हैं कल का क्या सीन है। कल जाके असेंबल करेंगे। और हाँ, गेमिंग का भी अगर चैनल यही रहा सेम तो शायद ठीक रहेगा, वरना अलग करूँगा तो बता दूँगा, क्योंकि इसमें A10 आर्यन दत्त ब्लॉगिंग है। बट देखते हैं चलो। बट हाँ, अब गेमिंग भी होगी प्रॉपर। बस कल आएगा पीसी, फिर देखते हैं। कल चलते हैं वापस। अभी रेस्ट करता हूँ और खाना पीना करके सोते हैं। चलो बाय। यो गाइस वेलकम बैक। डे 2 है ये। आज जाएंगे पीसी असेंबल हो जाएगा आज पूरा डन सीन। शॉप में आज ब्लॉग बनाएंगे वहाँ पर भी जाके। और अभी फटाफट रेडी होते हैं, क्योंकि आज फुल एक्साइटेड में 7 बजे उठ गया था। आज 7 बजे उठा। सुबह रात को भी लेट सोया था, बट कोई नहीं, एक्साइटमेंट में तो सब कुछ चलता है। और वहाँ जाकर देखते क्या सीन है। सामान वगैरह आ गया होगा सारा का सारा। और अब फटाफट नहाते हैं और तैयार होकर निकलते हैं और वहीं जाके मिलते हैं। वहाँ पे शॉप्स के बारे में बताऊँगा थोड़ा बहुत, और शॉप जिसमें मैं ले रहा हूँ वो वाली भी बताऊँगा। चलो फिर निकलते फटाफट। रेडी होके तय करता हूँ। जैसे आप यहाँ पर आओगे दिलाराम चौक पर, और ये है राज प्लाजा में आओगे। आप ऐसे अंदर घुसोगे, यहाँ पर है कंप्यूटर वर्ल्ड नाम से शॉप। भैया की शॉप है। यहाँ बढ़िया प्राइस मिले हमें भी। हमने भी यहीं से बनाया वाइट कैबिनेट अपना आराम से। ये रहा। और बाकी भैया से बात करा रहे थे आपकी। भैया अपनी शॉप के बारे में बता दो थोड़ा बहुत, और प्राइजेस वगैरह भी आपने बढ़िया दिए, इसके बारे में भी बता दो। और क्या क्या आप काम करते हो शॉप का, मतलब नाम वगैरह बता दो। नाम किस जगह पे लोकेट? हमारी जो शॉप है दिलाराम चौक में राज प्लाजा के पास है। यहाँ पर कंप्यूटर वर्ल्ड के नाम से यहाँ हमारी शॉप है। हमारा पूरा गेमिंग जो भी है, गेमिंग सिस्टम मिलते हैं, पूरे गेमिंग लैपटॉप मिलते हैं, CCTV कैमराज वगैरह, ये सारी चीज़ें। रिपेयर वगैरह भी हो जाता है? रिपेयर, सेल, सर्विस, सारी चीज़ें। CCTV वगैरह भी लगाते हैं। ठीक। मैंने भी यहीं से बनवाया पीसी। आप भी आ सकते हो आराम से। कैपरी में कुछ भी नहीं था, यहीं पे बढ़िया मिला। डील्स वगैरह भी बढ़िया मिली हमें। और अब घर चलते देखते भी तो मतलब बन ही रहा है। असेंबल की वीडियो लगाऊंगा। चलो तो ठीक। यो गाइस घर वापस आ गए थे। पीसी वगैरह सब डन हो गया है। अब देखते हैं क्या सीन है। पीसी में गेम डाउनलोड पर लगा रखा वैलोरेंट, और लाइव स्ट्रीम भी करेंगे जल्दी से जल्दी। उसके लिए भी थोड़ा बहुत काम करना पड़ेगा, बस देखते हैं। अभी गेम वगैरह करते हैं डाउनलोड। और ये देखो उसके थोड़े बहुत शॉर्ट्स। और बाय। अगला ब्लॉग बहुत जल्दी आएगा, तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना, और बाय।